नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संजीव राजपूत और मैं स्वागत करता हूं आज की वीडियो में। दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं कुछ कॉमन मेडिसिन फॉर जनरल मेडिकल प्रैक्टिस। दोस्तों, मैं जो मेडिसिन के बारे में बताने वाला हूं वो आप लोगों को ज़रूर पता होना चाहिए। अगर आप प्रैक्टिस कर रहे हैं या मेडिकल स्टोर खोलने वाले हैं तो यह मेडिसिन आप लोगों के लिए बहुत फ़ायदेमंद होगी और आपके पास होना बहुत ही ज़रूरी है और ज़्यादातर यही मेडिसिन यूज में आती हैं। तो ये चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग टाइम। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं कुछ मेडिसिन के बारे में जो मैंने अलग अलग कैटेगरी में रखी हैं। पहली कैटेगरी जो है वो है पेन किलर एंड फीवर। दूसरी कैटेगरी है कफ एंड एंटी एलर्जिक। तीसरी कैटेगरी है वॉमिटिंग के बारे में और गैस के बारे में। और जो लास्ट कैटेगरी है वो एंटीबायोटिक्स के बारे में। चलो अब शुरुआत करते हैं, एक एक करके सारी कैटेगरी के बारे में पता करें। तो सबसे पहले देखते हैं पेन किलर और फीवर की कुछ इंपॉर्टेंट मेडिसिन के बारे में। कौन कौन सी टैबलेट पेन किलर में यूज होती हैं और कौन कौन सी फीवर में यूज होती हैं। तो बात करें फीवर की, सबसे पहले तो जिसे हम एंटीपायरेटिक मेडिसिन कहते हैं, उसमें ज़्यादातर सबको पता ही है कि पैरासीटामोल का इस्तेमाल करते हैं। पैरासीटामोल 500 mg एंड 650 mg में होती है। जिसकी ब्रांड के बारे में बात करें तो डोलो के नाम से आती है, कालपोल के नाम से आती है, प्रोशिन के नाम से आती है, पैरासिप के नाम से आती है। 500 mg में यूज होती है और 650 की mg में यूज होती है। और आप इनमें से कोई सा भी ब्रांड रख सकते हैं। अगर आपको जेनरिक मिल जाती है कोई भी सस्ती, ज़्यादातर सही होती है क्योंकि आपको पेशेंट भी देखने होते हैं तो और काम भी पूरा करती है। अब बात करें पेन किलर की, तो जो दूसरी कैटेगरी की बात करें तो उसमें पेन किलर, जिसको हमने एंटी एनाल्जिक मेडिसिन भी कहते हैं, इसमें हम ध्यान से देखें तो क्योंकि हम लोग पेन किलर लेते हैं तो हमें दर्द के साथ फीवर भी होता है, उसमें पेन किलर के साथ पैरासीटामोल भी लेते हैं। और हम ऐसी कंडीशन में पेशेंट को, जो बहुत सारी मेडिसिन आती हैं पर हम ज़्यादातर डिक्लोफेनेक एंड एसिक्लोफेनेक होती हैं और ये अच्छी वाली मेडिसिन होती है जिसका ब्रांड का नाम है जीरोडॉल पी के नाम से आती है और ये मार्केट में आसानी से मिल जाती है। और दूसरी बात करें, और इसमें एसिक्लोफेनेक 100 mg प्लस पैरासीटामोल 325 होती है। पहले यह देखा जाता था यह 325 की बजाय पर 500 mg में आती थी और ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल जाते थे, इसलिए इसको अब 325 ही कर दी। अब नेक्स्ट मेडिसिन की बात करें तो जो होती है, अगर किसी पेशेंट के साथ घाव हो गया है, स्वेलिंग हो गया है और इस समय यह वाली मेडिसिन दी जाती है जिसका नाम है जीरोडॉल एसपी के नाम से मिल जाती है और काफ़ी अच्छी मेडिसिन होती है। इसमें कई साल्ट होते हैं जैसे एसिक्लोफेनेक, पैरासीटामोल, सेरापेप्टाडाइज होती है इस मेडिसिन में। अब बात करें नेक्स्ट मेडिसिन की, तो अगर दोस्तों किसी पेशेंट के पेट में दर्द हो रहा है और काफ़ी तेज़ हो रहा है तो हम मेफ्टल स्पास के नाम से एक मेडिसिन आती है, उसको हम अपने पास रख सकते हैं और इसका रिजल्ट भी काफ़ी अच्छा होता है। और इसमें मेफेनिक एसिड और डाईसाइक्लोमाइन होता है। और अगर बाई चांस किसी पेशेंट का दर्द इस टैबलेट से नहीं रुकता है तो एक टैबलेट और होती है जिसका नाम है अल्ट्राशेड और ये अच्छी टैबलेट होती है। इसको बट इमरजेंसी में रखें, इसे पहले ना दें, उसका यूज़ पहले ना ही करें तो सही है। अब बात करें नेक्स्ट कैटेगरी की, तो वो है कफ एंड एंटी एलर्जिक मेडिसिन। जहाँ पर हम बातें करें खांसी की तो दो टाइप की खांसी होती है। एक होती है वेट कफ, जिसे हम गीली खांसी कहते हैं और जिसमें बलगम आता है। और दूसरी खांसी की बात करें तो जिसे हम ड्राई कफ कहते हैं, उसमें सूखी खांसी होती है। अगर किसी पेशेंट को बैड कफ हो यानी गीली खांसी हो गई है, उसमें अक्सर एस्टाकाइन या वेंड्रियल सिरप दिए जाते हैं। ये ब्रांड होते हैं और ये काफ़ी अच्छे होते हैं, इनका रिजल्ट भी काफ़ी अच्छा होता है। उस कंडीशन में ये दिए जाते हैं। और अगर हम बात करें सूखी खांसी की, तो जिसको हम ड्राई कफ भी कहते हैं, उसमें एस्टाकाइन डीएक्स के नाम से भी आता है, वेंड्रियल डीआर के नाम से आता है। और यहीं बात करें चाइल्ड या बच्चे के बारे में, तो इसमें एस्टाकाइन जूनियर के नाम से भी आता है, उसे भी हम अपने पास रखें ताकि बच्चों के लिए भी हम दे सकते हैं।
अब बात करें कफ एंड एंटी एलर्जिक मेडिसिन के बारे में, तो एंटी एलर्जिक मेडिसिन की बात करें तो उसमें सबसे ज़्यादा यूज होने वाली मेडिसिन जो होती है वो सिट्राजिन होती है, शायद सबको ही पता होता है। और एलर्जी में सिट्राजिन का ही प्रयोग किया जाता है। अगर किसी पेशेंट को ज़्यादा ही दिक्कत है तो उसमें हम एविल भी रख सकते हैं अपने पास। और बात करें कॉमन कोल्ड की, तो कॉमन कोल्ड भी एक तरह का एलर्जी भी होता है, उसमें भी हम सिट्राजिन देते हैं। और फेरिनामाइन मेलेट देते हैं। और वाइकोरिल जो होती है बंद नाक में थोड़ा सही काम करती है, क्योंकि इसमें मेडिसिन कंबाइन होती हैं बहुत सारी। अब नेक्स्ट स्टेज पे आते हैं और बात करते हैं उल्टी और गैस जैसी परेशानियां आजकल बहुत देखने को मिलती हैं। अगर इस सफ़र में इसकी बात करें तो सफ़र में लोगों को इसकी बहुत ज़रूरत होती है, हर इंसान को रखनी चाहिए। अगर किसी पेशेंट को उल्टी हो रही हैं तो ऐसी कंडीशन में हम डोमपेरिडोन के नाम से भी एक टैबलेट आती है, ऑन्डेस्टोरन के नाम से भी टैबलेट आती है जिसका 4 mg होती है। हम ये दोनों मेडिसिन में से कोई सी भी मेडिसिन दे सकते हैं, दोनों ही मेडिसिन अच्छी हैं। अब बात करें गैस की टैबलेट के बारे में। किसी भी पेशेंट को देखा जाता है और हमें लगता है कि इस दवा से इस पेशेंट को गैस बन सकती है, तो हम उसमें रेंटेडिन को भी जोड़ देते हैं, जिसमें जेंटेक के नाम से, रेंटेक के नाम से, एसिलॉक के नाम से भी कई सारी मेडिसिन आती हैं। और अगर किसी पेशेंट को परमानेंटली बन गई है तो उसमें हम पेंटोप्राजोल के नाम से देते हैं, क्योंकि ये काफ़ी अच्छी मेडिसिन होती है और ये हम जिसको परमानेंटली होता है उसी में देते हैं। और ये पेंटोप DSR के नाम से भी आती है, ओमी DSR के नाम से कई सारे आते हैं, कैप्सूल भी आते हैं इसके नाम से, तो आप कोई से भी ले सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं लास्ट स्लाइड की तरफ और बात करते हैं एंटीबायोटिक्स के बारे में। अगर आप प्रैक्टिस कर रहे हैं या करने वाले हैं तो आप इन मेडिसिन के बारे में पूरा पता होना बहुत ज़रूरी है। तो देखते हैं एंटीबायोटिक्स की यह सबसे इम्पोर्टेंट दवाई, और इस टैबलेट को सोच समझकर देनी चाहिए पेशेंट को, इसलिए इसके बारे में आप लोगों को पूरा ज्ञान होना बहुत ही ज़रूरी है। यहाँ आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। यही टैबलेट होती है जो ज़्यादा बीमारियों को ठीक करने का काम करती है। और यहाँ हम कुछ इम्पोर्टेंट एंटीबायोटिक्स टैबलेट की बात करते हैं। तो पहली टैबलेट जो है एंटीबायोटिक्स में एमोक्सिलिन और पोटेशियम क्लोराइड, जो कि एगोमेंटन 625 के नाम से भी आती है। सिफ्रोफ्लोक्सासिन जो होती है दूसरी मेडिसिन है। तीसरी मेडिसिन की बात करें तो सिफैक्जिम के नाम से भी आती है। जो लास्ट मेडिसिन है ओफ्लोक्सासिन है, ओरेंडाजोल। अगर आप मेडिकल स्टोर ओपन कर रहे हैं या प्रैक्टिस कर रहे हैं तो इनके बारे में बिल्कुल जानकारी पूरी होनी चाहिए। और मैं इन 4 मेडिसिन के बारे में एक पूरी वीडियो बनाऊंगा, इनके बारे में पूरी डिटेल से बताऊंगा ये कैसे और किस में यूज करते हैं, कहाँ यूज करते हैं, इनको किस तरह से। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद और कमेंट में ज़रूर बताएं।